हेलो फ्रेंड्स, परिभार टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है। आज हम लोग ये सीखेंगे 40 पिन का जो कनेक्टर होता है एफपीसी कनेक्टर, उसको कैसे हम लोग रिमूव करेंगे और कैसे दोबारा मदरबोर्ड में लगाएंगे। ठीक है, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग टेम्परेचर सेट करेंगे 350 और एआर को सेट करेंगे 50 से 60 के बीच में। 50 भी रख सकते हैं और 60 भी रख सकते हैं। हम लोग फ्लक्स अप्लाई करेंगे कनेक्टर पे। फिर हम एसएमटी मशीन का जो नोजल है उसको हम लोग मूवमेंट कराएंगे, एक जगह में स्टैंडर्ड करके नहीं रखेंगे। ठीक है दोस्तों, एक जगह में स्टैंडर्ड करके रखने पर क्या होता है कि जो कनेक्टर है वो पिघल जाता है। ठीक है, हम ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा सा फ्लक्स अप्लाई भी कर सकते हैं। फ्लक्स अच्छा क्वालिटी का होना चाहिए दोस्तों, नहीं तो काम खराब हो जाता है। ये एक डेड मदरबोर्ड है, इसके ऊपर हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं और ट्रेनिंग भी कर रहे हैं। शोल्डर मेल्ट होने वाला है। अभी हम कनेक्टर को थोड़ा सा मूवमेंट करके देखेंगे। हाँ, ये शोल्डर मेल्ट हो चुका है। अभी हम ट्वीजर की मदद से उसको निकाल लेंगे। फिर हम लोग जो शोल्डर है उसको वॉश करेंगे। पहले हम फ्लक्स यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम लोग OSS का T12 नंबर आयरन होता है, उसको हम लोग यूज कर रहे हैं। टेम्परेचर हम लोग 350 सेट करेंगे। डी शोल्डर वायर से हम लोग इसकी जो शोल्डर है उसको रिमूव करेंगे, साफ करेंगे बड़े आराम से। ज़्यादा घिसना नहीं है, जल्दबाजी नहीं करना है, इसको धीरे धीरे इसको हम लोग वॉश करेंगे। ठीक है, फिर हम थिनर से जो टिप है इसको सफाई करेंगे। हम ब्रश की इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे क्लॉथ का इस्तेमाल कर रहा हूँ। सफाई बहुत ज़रूरी है। सफाई से काम करने पर काम हमारा अच्छी तरह कंप्लीट होता है, नहीं तो काम खराब हो जाता है। अभी हम लोग फ्लक्स यूज़ करेंगे। फिर हम 135 डिग्री का पिपेट यूज करेंगे। इसको हम लोग आयरन से मेल्ट करा के सारे टिप पर फैला देंगे। इसको हम कैपेसिटर की मदद से भी कर सकते हैं दोस्तों। सारी टिप पर समान मात्रा से इसको फैलाना है, नहीं तो कोई लेग लगेगा तो कोई लगेगा नहीं, ऐसे कंडीशन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हम थोड़ा सा पीपीटी अप्लाई करेंगे क्योंकि थोड़ा कम पड़ गया लग रहा है। इसको अपने हिसाब से आप यूज कर सकते हैं। अभी हम इसको वॉश कर लेंगे। पहले ब्रश से वॉश करेंगे, फिर हम क्लॉथ से इसको अच्छी तरह सफाई कर लेंगे।
दोस्तों अभी हम वक्स यूज़ करेंगे। अभी हम कनेक्टर को दोबारा उसी टिप पर रखेंगे। इसको प्रॉपर अलाइनमेंट के साथ बिठाना है। अभी हम टेम्परेचर को 320 में सेट करेंगे और AR को 2 में सेट करेंगे, मीन्स 20 में सेट करेंगे। प्रोसीड्यूर समान रहेगा लेकिन टेम्परेचर और AR कम रहेगा। ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग मूवमेंट कराएंगे कनेक्टर के ऊपर। ज़्यादा फ्लक्स होने पर हमारा जो कनेक्टर है वो तैरने लगेगा। दोस्तों अगर इसी लेवल का हैंड स्किल आपको डेवलप करना है, सीखना है, तो आप हमारा इंस्टीट्यूशन ज्वाइन कर सकते हैं। हम लोग अपने स्टूडेंट्स का हैंड होल्डिंग सपोर्ट देते हैं और अच्छी तरह स्टूडेंट्स की हैंड स्किल को इम्प्रोवाइज करते हैं। कभी भी एक जगह में हमको आयरन को स्टैंडेंट नहीं रखना है, SMT आयरन की नोजल को। ठीक है दोस्तों, ये काम बड़ी सावधानी और आराम से करना है। अभी फिलहाल हम एक डेड मदरबोर्ड में प्रैक्टिस कर रहे हैं और ओके मदरबोर्ड में, जिस मदरबोर्ड में डिस्प्ले होगा उस मदरबोर्ड की आसपास जगह में हम इसको सिल्वर टेप की मदद से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अभी आराम से बैठ चुका है, थोड़ा सा हम मूवमेंट करके इसको देख लेंगे। ये अच्छी तरह लग चुका है दोस्तों। अभी इसको हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे। जब ये ज़्यादा गर्म होता है तो उसी टाइम में हम लोग इसको थिनर से वॉश नहीं कर सकते क्योंकि मदरबोर्ड खराब होने की चांसेस होता है। फिलहाल ये तो डेड मदरबोर्ड है, फिर भी हम नियम को फॉलो करेंगे क्योंकि कोई भी काम करने का एक प्रोसेस होता है। अगर गलत प्रोसेस में हम लोग इसको करेंगे काम तो खराब हो जाएगा। अभी हम इसको थिनर से वॉश करेंगे दोस्तों। एक क्लॉथ इसके ऊपर रख देंगे और इसको सफाई करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा कंप्लीटली लग चुका है कनेक्टर। आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।